Assalamu alaikum. How are you, students? Alhamdulillah, I am also fine. I hope so. You all will be fine. Okay, students, look here. This is our pre-primary maths book. Okay. बुक पे आज हमने जो वर्क कर रहे हैं वो देखेंगे. फर्स्ट रिसाइट तस्मिया, रिसाइट विद मी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. नाउ ओपन योर बुक. टुडे वी विल डू पेज नंबर 8. दिस वन पेज. ओके, लुक हियर. फर्स्टली वी विल सी द आइकन्स. वी विल रीड आइकन्स. लुक हियर. काउंट काउंट काउंट. ओके स्टूडेंट्स, लुक हियर. Count, count, count. Trace, trace, trace. Color, color, color. Count, trace, color. ये थ्री हमने वर्क जो है इस पेज पे डन करने आज. ओके, बुक पे वर्क स्टार्ट करने से पहले हम एक एक्टिविटी करेंगे. कम विद मी, लेट्स स्टार्ट. ओके स्टूडेंट्स, लुक हियर. फर्स्टली वी विल काउंट दिस रियल ऑब्जेक्ट्स. काउंट विद मी. 1 2 3. लुक हियर, लुक वेरी केयरफुली. काउंट विद मी. 1 2 3. अगेन वी विल काउंट. 1 2 3. थ्री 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 डॉ बॉक्स. Again we will count. 1 2 3. Three door box. Okay, look here. अब हम और मोर चीज़ों को, ऑब्जेक्ट्स को हम काउंट करेंगे. काउंट विद मी स्टूडेंट्स. लुक वेरी केयरफुली. 1 2 3. लुक हियर, वी विल काउंट. 1 2 3. Count with me. 1 2 3. Three ball markers. Three ball markers. Three ball markers. Very good. Okay students. Teacher आपको more real objects दिखाएंगे. Okay, look here. Count with me. 1 2 3. Again we will count. Count with me. 1 2 3. Three color pencils. Again we will count. 1 2 3. Three color pencils. Three color pencils. Okay students. Now अगर आपने मिस्टर थ्री को देखना है, मिस्टर थ्री कैसा है. Okay, now we will meet with Mr. थ्री. Okay, look here. Look here, this is 3. This is 3. Speak with me. 3 3 3. This is 3. Okay, अब हम इसके साथ ऑब्जेक्ट्स को काउंट करेंगे 3 के साथ. Okay, look here. Firstly we will count. Count these cats. 1 2 3. Again we will count. 1 2 3. Three cats. Three cats. Three cats. Three cats. Very good. Okay, look here. Okay, look here. Now we will count these real objects. Count with me. 1 2 3. Again we will count. 1 2 3. Three door box. Three door box. Three door box. Okay students, अब हमने इसको count कर लिया 3 को. अब हम 3 को trace करना सीखेंगे कि हमने 3 को trace किस तरह से करना है. Okay, look here. Okay students, look here. Firstly join your two fingers like this. Now we will trace 3. Put your fingers on the dot and follow the arrows. Okay, look here and also read the rhyme. Look carefully. 3 is round and round.
like this. Again we will trace. 3 is round and round, like this. Again we will trace. Look here, look very carefully. 3 is round and round, like this. Now we will trace on the table. Look here, look very carefully. Look here. Join your two fingers. Okay, now we will trace on table. Look here. Look here, students. Okay, students, firstly, look here. Join your two fingers. Now we will trace on table. 3 is round and round. Again, we will trace. 3 is round and round. Like this. Again, we will trace. Look here. 3 is round and round. लाइक दिस. इस तरह से हमने इसको ट्रेस करना है बेटा. आपने इस तरह से आपने इसको टेबल के ऊपर एयर में, इन एयर, इन द बैक ऑफ योर ब्रदर, सिस्टर एंड फ्रेंड, ठीक है, किसी के भी आपने बैक पे भी इसको ट्रेस कर सकते हैं. ठीक है, आपको जहाँ पर भी स्पेस मिले वॉल के ऊपर फिंगर्स के साथ आप इसे ट्रेस करते हैं. ओके, नाउ वी विल ट्रेस ऑन सेंटर. लुक हेयर, लुक हेयर वेरी केयरफुली. फर्स्टली ज्वाइन योर टू फिंगर्स लाइक दिस. नाउ वी विल ट्रेस. 3. Look here. 3 is round and round. Like this. Again, we will trace. 3 is round and round. Again, we will trace. 3 is round and round. Like this. इस तरह से स्टूडेंट्स आपने इसको सेंटर के ऊपर ट्रेस करना है. आपको जहां पर भी स्पेस मिलेगी आपने इसको अपनी टू फिंगर्स के साथ हर जगह पे इसको ट्रेस करना है. ठीक है, ओके. बुक पे वर्क स्टार्ट करने से पहले हम अपना वर्क जो है वो बोर्ड पे करेंगे. कम विद मी, लुक एट द बोर्ड. ओके स्टूडेंट्स, लुक हियर, लुक एट द बोर्ड. फर्स्टली लुक एट द टॉप. व्हिच वन मंथ इज गोइंग ऑन? जून. एंड व्हिच वन डेट इज टुडे? 4 जून 4th 2021. ओके, लुक हियर. व्हिच वन डे इज टुडे? फ्राइडे. व्हिच वन डे इज टुडे? फ्राइडे. लुक हियर, दिस इज आवर प्री प्राइमरी 1 मैथ लेक्चर. नाउ वी विल सी दीज आइकन्स. Look here, firstly we will count. Read with me. Count, count, count. Trace, trace, trace. Color, color, color. We have 3 icons on this page. It means we have to do 3 works on this page. Firstly we will count these objects. Count with me students, look here. Count with the tip of your pencil. Like this. 1 2 3. Again we will count. Count with me. 1 2 3. 3 ice cream. 3 ice cream. 3 ice cream. हमने इसको count किया है, हमारे पास कितनी ice creams है? 3. Okay, now सेकेंड आइकन जो हमारा है वो है ट्रेस का. ठीक है, इसको हमने ट्रेस किस तरह से करना है? फर्स्टली जॉइन योर टू फिंगर्स लाइक दिस. लुक हियर. ओके, फर्स्टली वी विल ट्रेस ऑन बोर्ड. 3 इज राउंड एंड राउंड लाइक दिस. अगेन वी विल ट्रेस. लुक हियर वेरी केयरफुली. 3 इज राउंड एंड राउंड. अगेन वी विल ट्रेस. लुक हियर. 3 इज राउंड एंड राउंड. बेटा आपने इसको बोर्ड पे ट्रेस करना है फिंगर्स के साथ. ओके, अपने सिस्टर के, ब्रदर के, फ्रेंड की बैक पे, बैक साइड पे ट्रेस करेंगे इसको. हम वॉल पे ट्रेस करेंगे, लेकिन वॉल पे भी फिंगर्स के साथ ट्रेस करेंगे, और हम इसे एयर में भी, हवा में भी ट्रेस करेंगे. ठीक है बेटा, अब हम इसको अपनी पेंसिल की टिप के साथ ट्रेस करेंगे. लुक हेयर, फर्स्टली आपकी जो पेंसिल की टिप है वो शार्प होनी चाहिए और आपके हैंड्स वॉश होने चाहिए. ओके, लुक हेयर केयरफुली. पुट द पेंसिल ऑन डॉट. दिस इज अ डॉट एंड दीज आर arrows and follows the arrows. Okay, look here and also read the rhyme. 3 is round and round. Look here, trace slowly and very carefully like this. 3 is round and round like this. Speak with me. 3 is round and round. बेटा राइट, आपने ट्रेस करते वक्त साथ साथ इसकी राइम को रीड करते जाना है, और ये हॉलो लेटर है इसे आपने
बाहर नहीं जाना है, इससे आपने आउट नहीं करना, ठीक है। अगेन वी विल ट्रेस, थ्री इज राउंड एंड राउंड, आपने इसको 3 to 5 टाइम ट्रेस करना है। ओके लुक हियर, थ्री इज राउंड एंड राउंड, थ्री थ्री थ्री, लाइक दिस। अगेन वी विल ट्रेस, थ्री इज राउंड एंड राउंड। लुक हियर, ये टीचर बार बार आपको इसलिए बता रही है ताकि आपको समझ आ जाए कि आपने इसको किस तरह से ट्रेस करना है, ठीक है। लाइक दिस, ये देखिए आप टीचर के को डॉट नजर आ रहे हैं नीचे से, जो नीचे डॉटेड लाइन थी वो नजर आ रही है थ्री की। नो यस, इस तरह से हम इसको ट्रेस करेंगे। ओके साथ साथ इसकी राइम को रीड भी करेंगे, ठीक है। थ्री इज राउंड एंड राउंड, लुक हियर, थ्री इज राउंड एंड राउंड, इस तरह से हमने इसको ट्रेस करना है। तो हमें पता होना चाहिए कि थ्री की राइम कौन सी है, ठीक है। ओके लुक हियर, हमने थ्री ऑब्जेक्ट्स को काउंट कर लिया है, थ्री आइसक्रीम्स, थ्री आइसक्रीम्स, थ्री आइसक्रीम। नेक्स्ट आइकन था हमारा ट्रेस का, तो हमने इसको ट्रेस किया कि हमने इसको ट्रेस किस तरह से करना है। लास्ट हमारा जो आइकन है वो है कलर का। अब हमने देखा है कि हमने इन ऑब्जेक्ट्स में कलर को किस तरह से फिल करना है। ओके लुक हियर, लुक वेरी केयरफुली, फर्स्टली मेक बाउंड्री लाइक दिस। आपने फर्स्टली इसकी आउटलाइन बनानी है, ठीक है, इस तरह से। आउटलाइन बनाने के बाद हम इसमें कलर फिल करेंगे। लुक हियर, टीचर ने आउटलाइन बनाई है इसकी, इस तरह से आपने ये जो ऑब्जेक्ट की लाइन होती है, ऑब्जेक्ट होता है, इसे आपने बाहर आउट नहीं करना कलर्स को, ठीक है। इस तरह से फर्स्टली मेक बाउंड्री, देन फिल कलर इन अप डाउन डायरेक्शन, अप डाउन अप डाउन अप डाउन लाइक दिस, अप डाउन अप डाउन अप डाउन, इस तरह से आपने कलर फिल करना है, ठीक है। और कलर आपके बेटा जो भी फेवरेट कलर होते हैं, आपको जो अच्छे लगते हैं कलर, आप कोई भी कलर इनमें फिल कर सकते हैं, ठीक है। लाजमी नहीं कि टीचर ने रेड कलर फिल किया है तो आपने भी रेड कलर ही फिल करना है, ठीक है। इस तरह से कंप्लीट आप इसमें कलर फिल करेंगे, ठीक है। इस तरह से आपकी कलर की फिलिंग अच्छी होनी चाहिए और कलर की ब्लेंडिंग भी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, ताकि वाइट स्पेस जो है वो बिल्कुल भी नज़र ना आए, ठीक है बेटा। ये हमारा बोर्ड पे वर्क था, अब हम अपना वर्क जो है बुक पे स्टार्ट करते हैं। कम विद मी, ओपन योर बुक्स। ओके स्टूडेंट्स, लुक हियर नाउ, ओपन योर बुक्स, पेज नंबर 8। नाउ टुडे वी विल डू वर्क ऑन पेज नंबर 8। ओके फर्स्टली write date on the top here, June 4th. Okay, firstly we will read the icons, read with me. Count, count, count. Trace, trace, trace. Color, color, color. We have three icons on this page, it means we have to do three works on this page. Firstly we will count these objects. Okay, let's start. Count with me. 1 2 3. Again we will count. 1 2 3. 3 cats, 3 cats, 3 cats. Again we will count. Look here. 1 2 3, 3 cats, 3 cats, 3 cats. Okay, look here. Now second icon of trace. Now we will trace. We will trace 3. Look here. Okay, put your pencil on dot like this and follow the arrows. Trace very slowly and carefully. Look here. 3 is round and round like this. अगर आपका हैंड थक जाए तो आप एरो के ऊपर स्टॉप कर सकते हैं। फिर से हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। 3 is round
एंड राउंड लाइक दिस। इस तरह से हम इसको स्लोली स्लोली केयरफुली ट्रेस करेंगे और ये हॉलो लेटर है, इस लेटर से आपका जो है ट्रेसिंग बाहर नहीं जानी चाहिए। आपकी ट्रेसिंग ना तो जिगजैग होनी चाहिए और ना ही हॉलो लेटर से बाहर जानी चाहिए। आगे ओके, अगेन वी विल ट्रेस, लुक एट केयरफुली। थ्री इज राउंड, एंड राउंड थ्री इज राउंड एंड राउंड। स्पीक विद मी स्टूडेंट्स, थ्री इज राउंड एंड राउंड। यू हैव टू ट्रेस थ्री, थ्री टू फाइव टाइम। ओके, थ्री इज राउंड एंड राउंड, लुक हियर, थ्री इज राउंड एंड राउंड लाइक दिस, स्टॉप हियर। ओके, इस तरह से हमने इसको थ्री को ट्रेस करना है, ठीक है। आपको इसकी थ्री की राइम जो है वो लर्न हो जानी चाहिए, ठीक है। ओके, जब आपने टीचर को सुनाना है थ्री, तो आपने सिर्फ थ्री नहीं इसको कहना, आपने कहना है थ्री इज राउंड एंड राउंड। ओके, इस तरह से आप करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, फर्स्ट हमारा आइकन था काउंट का, तो हमने इन ऑब्जेक्ट्स को काउंट कर लिया। थ्री कैट्स, थ्री कैट्स। नेक्स्ट आइकन था हमारा ट्रेस का, तो हमने थ्री को ट्रेस किया है, थ्री इज राउंड एंड राउंड। नाउ लुक हियर, लास्ट हमारा जो आइकन है वो है कलर, कलर, कलर। नाउ वी विल कलर, फिल कलर इन दीज ऑब्जेक्ट्स, दीज थ्री कैट्स। ओके लुक हियर, फर्स्टली आपका जो कलर पेंसिल है वो शार्प होनी चाहिए। बेटा कैट किस कलर की होती है? कैट वाइट भी होती है, ब्लैक भी होती है और ब्राउन भी होती है, ठीक है। लेकिन टीचर आज इसमें ब्राउन कलर फिल करके दिखाएंगे आपको, ठीक है। आपको जो भी कलर पसंद है, आप कोई भी इसके अंदर ब्लैक वाइट ब्राउन कोई भी कलर इसमें फिल कर सकते हैं, ठीक है। ओके लुक हियर, लुक वेरी केयरफुली। फर्स्टली वी विल मेक बाउंड्री लाइक दिस, मेक एन आउटलाइन वेरी केयरफुली। कलर शुड बी नीट एंड क्लीन लाइक दिस। नाउ फिल कलर इन अप डाउन डायरेक्शन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन लाइक दिस। इस तरह से हम इसमें कलर फिल करेंगे। ओके, स्लोली स्लोली एंड केयरफुली लाइक दिस। बेटा ये जो आपकी बाउंड्री मेक की हुई है कैट के बाहर, ये जो ब्लैक लाइन है इसको आउटलाइन कहते हैं, इसको इसके बाहर आपका कलर नहीं जाना चाहिए, इस ऑब्जेक्ट के बाहर आपका कलर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। इस तरह से फिल करेंगे हम इसको, लुक हियर। अगर आप देखेंगे टीचर किस तरह से फिल करेंगे, तो आपको इजीली कलर फिल करना आ जाएगा कि आपने किसी ऑब्जेक्ट में कलर किस तरह से फिल करना है। ओके लुक हियर लाइक दिस, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन लाइक दिस, लुक हियर। बेटा आपने स्लो स्लो कलर्स में फिल करना है, ठीक है। थ्री कैट्स, थ्री कैट्स, थ्री कैट्स। इस तरह से आप इसमें कलर फिल करेंगे। आपने थ्री कैट्स जो है हमारे पास, थ्री तीनों कैट्स में आपने कलर को फिल करना है, ठीक है। टीचर आपको वन कैट में कलर फिल करके दिखाएंगी, बट आपने तीनों कैट में कलर फिल करके टीचर को व्हाट्सएप ग्रुप में इसके पिक्स सेंड करनी है, ठीक है। ये आपका आज का वर्क है जिसको आपने डन करना है, ठीक है। और नीट एंड क्लीन आपका वर्क होना चाहिए, ठीक है बेटा, गुड। लुक हियर, थ्री कैट्स, थ्री कैट्स, थ्री कैट्स लाइक दिस। इस तरह से हम इसको फिल करेंगे। टीचर आपको इसमें कंप्लीट कलर फिल करके दिखाएंगी कि इसमें कंप्लीट कलर आपने किस तरह से फिल करना है, ठीक है। लुक हियर, थ्री कैट्स,
अप डाउन, इसको आपने साथ साथ रीड करते रहना है, अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन लाइक दिस। ओके, इस तरह से आप कलर फिल करेंगे अप डाउन डायरेक्शन में, तो आपके जो कलर है वो अंदर से कोई भी स्पेस जो है वो मिसिंग नहीं होगी, बिल्कुल फिल हो जाएगा सही से, वाइट स्पेस जो है वो नज़र नहीं आएगी। ठीक है, ये देखें, लुक हियर, ये टीचर पहले इसको आउटलाइन देती है, उसके बाद इसके अंदर कलर फिल करते हैं। ये देखें, इस तरह से आप शेडेड भी कलर बेटा कलर कर सकते हैं, यानी कि आउटलाइन को डार्क कर लें और अंदर थोड़ा जो अंदर फिलिंग करेंगे हम उसको लाइट कर सकते हैं लाइक दिस। अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन, इस तरह से आपने इसके अंदर कलर फिल करने हैं। ओके, टीचर के प्रैक्टिस है कलर करने की, तो टीचर इसलिए स्पीड में कलर फिल कर रही हैं, लेकिन आपने स्लोली स्लोली केयरफुली इसमें कलर फिल करना है। ठीक है बेटा, ये देखें, एक टीचर ने वन कैट में कलर फिल करके दिखाया आपको, लेकिन जो टू कैट्स लेफ्ट हैं आपने इनमें भी कलर फिल करना है। ठीक है बेटा, आपका आपका आज का ये वर्क था जो आपने डन करके टीचर को व्हाट्सएप ग्रुप में उसकी पिक्स बना के सेंड करनी है, और थ्री को ट्रेस करते वक्त इसकी राइम को रीड करना है, और साथ में एक छोटा सा वीडियो क्लिप बना के टीचर को व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करना है। ठीक है बेटा, ओके बेटा, कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।